डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले मैं एक पार्ट 1 हार्ट साउंड्स का अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें हमने नॉर्मल हार्ट साउंड्स प्लस कुछ एबनॉर्मलिटीज जैसे स्प्लिटिंग है और ट्रिपलिज्म है, ये हमने उसमें डिस्कस किया था। थर्ड एबनॉर्मल पार्ट है कार्डिक मर्मर्स, जो हम अब डिस्कस करने जा रहे हैं। उसमें फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड के अलावा कुछ नॉर्मल हार्ट साउंड नहीं बल्कि कुछ एबनॉर्मल हार्ट साउंड मिल जाती है, जिन्हें मर्मर कहते हैं। ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन मैं इसमें भी आपको एक बहुत अच्छा सा फार्मूला बताऊंगा और सिंप्लीफाई हो जाएगा कि आप बिल्कुल कभी उसको भूल नहीं पाएंगे। बहुत सिंप्लीफाइड। तो मर्मर्स क्या होते हैं और किस कंडीशन में होते हैं, बिल्कुल आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो ये 3 एबनॉर्मलिटीज हैं। ट्रिपल रिदम या गैलोप रिदम से 3 साउंड लब डब डब सुनाई पड़ रही है। स्प्लिटिंग ऑफ सेकंड हार्ट साउंड, जब सेकंड हार्ट साउंड पल्मोनरी ऑर्टिक वाल एक साथ क्लोज नहीं हो रहे, लब डडप सुनाई पड़ रहा है। थर्ड है एबनॉर्मल हार्ट साउंड, यानी कार्डिक मर्मर सुनाई पड़ रहे हैं, जैसे लबिश डब, ये एबनॉर्मल हार्ट साउंड हो गए, या लब डबिश। तो एक एबनॉर्मल हार्ट साउंड भी सुनाई पड़ रही है, तो वो मर्मर। Cardiac murmurs are abnormal heart sounds produced with excessive degree of turbulence of blood flow in the heart chambers. Murmurs occur when there is an abnormality of cardiac valves, either stenosis or incompetence, जिसे हम regurgitation भी कहते हैं। यहाँ समझ लीजिए, mitral valve, tricuspid valve, आर्टिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व, इन चारों वाल्व में 2 तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जिसे हम कहते हैं वेल्वुलर हार्ट डिसीजेस। एक स्टेनोसिस, यानी जो ल्यूमन है वो ल्यूमन कम हो गई। वैल्स की ल्यूमन ये इसका डायमीटर है, ये अगर कम हो जाए, किस तरह से छोटा रह जाए, उसे कहते हैं स्टेनोसिस, यानी पूरी तरह से वो खुल नहीं पाएगा और ल्यूमन थोड़ी तंग होगी। तो जो ब्लड इसमें से जाएगा, उसकी वजह से ल्यूमन तंग होने की वजह से अलग से साउंड सुनाई पड़ेगी। ठीक है। और दूसरी होती है इनकॉम्पिटेंस और रिगर्जिटेशन, यानी जब क्लोज होता है तो पूरी तरह से क्लोज ना होने पाए, पूरी तरह से क्लोज नहीं हो पा रहा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ऐसे समझाऊं, ये ओपन हो रहा है, ये ओपन हो रहा है, तो अगर ल्यूमन बहुत तंग है तो बहुत इतना ही ओपन हो रहा है, इतना नहीं हो पा रहा, कम ओपन हो रहा है, ये हो गया स्टेनोसिस। और जब ये बंद होता है लाइक दैट, ये वाल्व बंद हो रहा है, ब्लड अगर नीचे से आ रहा है, वाल्व बंद हो रहा है, तो पूरी तरह से बंद ना होने पाए और ऐसे रह जाए और ब्लड इसमें से पास हो जाए, रिगर्जिटेट कर जाए, तो उसे कहते हैं रिगर्जिटेशन या इनकॉम्पिटेंस। वाल्व इनकॉम्पिटेंट है, तो ये इनकॉम्पिटेंस हो गया, रिगर्जिटेशन। और ये खुल पूरे नहीं हो पा रहे, थोड़े से खुले और रह गए, इतने खुलने चाहिए थे, इतने ही खुल पाए। तो पूरी तरह से खुल नहीं पाए तो वो स्टेनोसिस हो गया, और पूरी तरह से बंद ना होने पाए और ब्लड थोड़ा सा वापस चला जाए, वो रिगर्जिटेशन हो गया या इनकॉम्पिटेंस हो गया। तो माइट्रल स्टेनोसिस होती है, माइट्रल रिगर्जिटेशन हो सकता है। ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस होती है, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन हो सकता है। ऑर्टिक स्टेनोसिस, ऑर्टिक रिगर्जिटेशन। पल्मोनरी स्टेनोसिस, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। और रिगर्जिटेशन को हम इनकॉम्पिटेंस भी कहते हैं। तो एमआर की जगह एमआई भी लिखा हो आपको मिल सकता है, टीआर की जगह टीआई भी लिखा मिल सकता है कुछ बुक्स में। बहरहाल हम यहाँ पर एक ही टर्म इस्तेमाल करेंगे, दैट इज रिगर्जिटेशन। तो इसमें एक एक्स्ट्रा साउंड सुनाई पड़ेगी, वो कैसे सुनाई पड़ेगी वो अभी हम डिस्कस करते हैं। ये देखिए, बहुत सिंपल सा फार्मूला बता रहे हैं। या तो मर्मर ड्यूरिंग सिस्टोल, अगर ड्यूरिंग सिस्टोल आपको एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ रही तो वो सिस्टोलिक मर्मर, यानी जिस वक्त वेंट्रिकल कंट्रैक्ट कर रहा है, ब्लड आगे जा रहा है, इस वक्त अगर आप एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ रही तो वो सिस्टोलिक मर्मर कहलाएगा, सिस्टोल। और सिस्टोल का होता है फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड के बीच का पीरियड,
सिस्टोल होता है, जो हम आपको कार्डियोसाइकिल में बता चुके हैं। आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन में फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई पड़ती है और वो सिस्टोल पीरियड। डायस्टोल के वक्त में यहाँ फिलिंग हो रही है और ये ब्लड वापस आने की कोशिश करता है, ये बार क्लोज हो जाता है। उस वक्त ये जब क्लोज आता है सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई पड़ती है। सेकेंड हार्ट साउंड के साथ में अगर एबनॉर्मल साउंड हो रही तो डायस्टोलिक मरमर, यानी यहाँ पर सुनाई पड़ेगा लब डब। फर्स्ट हार्ट साउंड के बाद एक एबनॉर्मल साउंड लब डब लब डब। तो बिटवीन S1 एंड S2 अगर साउंड सुनाई पड़ रही है वो सिस्टोलिक मरमर है। और डब के बाद सेकेंड हार्ट साउंड के जस्ट बाद में आपको या उसके साथ में एक एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ी लब डबिश लब डबिश, ये आपकी डायस्टोलिक मरमर है। तो किस कंडीशन में डायस्टोलिक होंगे, किस कंडीशन में सिस्टोलिक होंगे, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है। आप इमेजिन कीजिए डायग्राम, सिस्टोल हो रहा है, वेंट्रिकल सिस्टोल हो रहा है तो वेंट्रिकल कंटेंट पूरा ब्लड आगे जा रहा है, ये वाल्व ओपन हो रहे हैं और ब्लड वापस जाने की भी कोशिश करता है, ये वाल्व क्लोज हो जाते हैं और यू विल गेट फर्स्ट हार्ट साउंड। तो ब्लड आगे जा रहा है और पीछे वाले वाल्व बंद हो रहे हैं, आगे वाले वाल्व खुल रहे हैं, पीछे वाले वाल्व बंद हो रहे हैं। आगे वाले वाल्व यानी कि आउटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व ओपन होंगे सिस्टोल में और ट्राइकस्पिड वाल्व और माइट्रल वाल्व क्लोज होंगे। अगर ये वाल्व का फंक्शन गड़बड़ हो जाए, यानी आगे वाले वाल्व जो ओपन हो रहे हैं पूरी तरह से ओपन ना होने पाए, यानी इसमें स्टेनोसिस हो जाए, तो एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ेगी। तंग हो जाए तो तंग जगह से जहां भी ब्लड निकलेगा तो एबनॉर्मल साउंड, यानी आउटिक स्टेनोसिस और पल्मोनरी स्टेनोसिस हो जाए, पूरी तरह से खुलने ना पाए, तो सिस्टोल में आपको मरमर सुनाई पड़ेगा। पीछे वाले वाल्व जो पूरी तरह से बंद हो रहे थे वो पूरी तरह से बंद ना होने पाए, यानी पूरी तरह से बंद ना हो पाए तो थोड़ा सा हिस्सा खुला रहे और कुछ ब्लड वापस एट्रियम में चला जाए। तो उस वक्त जहां पे लब सुनाई पड़ रही है उसके साथ साथ में लबिश, आपको लबिश सुनाई पड़ रहा है, या ये लब यहाँ सुनाई पड़ रहा और कुछ साउंड इसकी वजह से आ रही है, ये स्लोज है लबिश, पूरा ब्लड जा नहीं पा रहा। तो सिंपल सा फार्मूला है, सिस्टोल में आगे वाले वाल्व जो ओपन हो रहे थे पूरी तरह से ओपन ना हो पाए, यानी कि स्टेनोसिस हो जाए। पीछे वाले वाल्व जो क्लोज हो रहे थे वो पूरी तरह से क्लोज ना होने पाए, यानी कि रिगर्जिटेशन हो जाए। तो सिंपल ये है कि आउटिक स्टेनोसिस हो जाए या पल्मोनरी स्टेनोसिस हो जाए या माइट्रल रिगर्जिटेशन हो जाए, ट्राइगस्पिड रिगर्जिटेशन हो जाए, वो सिस्टोल के टाइम में होगा और वो मरमर सिस्टोलिक मरमर कहलाएगा। तो सिस्टोलिक मरमर आपको कब मिलेंगे? आउटिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, माइट्रल रिगर्जिटेशन, ट्राइगस्पिड रिगर्जिटेशन में मिलेंगे। सिंपल सा। अब आइए डायस्टोल पे। डायस्टोल मतलब फिलिंग, एट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में आ रहा है, तो क्या होता है कि अब ये वाल ओपन हो रहे हैं, माइट्रल ट्राइगस्पिड ओपन हो रहे हैं और ब्लड यहाँ आ रहा है और इधर से ब्लड वापस आने की कोशिश करता है, ये दोनों वाल क्लोज हो रहे हैं एंड यू विल गेट द सेकंड हार्ट साउंड। तो डायस्टोल के वक्त में क्या हो रहा है, ये वाल ओपन हो रहे हैं, माइट्रल ट्राइगस्पिड, और ये वाल क्लोज हो रहे हैं। तो ये वाल अगर पूरी तरह से ओपन ना होने पाए और ये वाल पूरी तरह से क्लोज ना होने पाए तो आपको डायस्टोलिक मरमर मिलेगा। यानी सिंपल सा कि ये दोनों वाल्व अगर पूरी तरह से ओपन ना होने पाए, यानी ये स्टेनोसिस हो जाए, माइट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, और ये वाल्व पूरी तरह से क्लोज ना होने पाए और कुछ ब्लड वापस आ जाए, यानी माइट्रल आउटिक रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, तो ये आपको डायस्टोल में मिलेगा। तो ये मरमर डायस्टोलिक मरमर। बहुत सिंपल सा फार्मूला है। जिन वाल्व का जो काम है वो काम पूरा ना होने पाए, जो ओपन हो रहे थे पूरी तरह से ओपन ना हो पाए स्टेनोसिस, जो क्लोज हो रहे थे वो पूरी तरह से क्लोज ना हो पा रहे रिगर्जिटेशन। तो क्या हो गया, सिस्टोलिक मरमर में आउटिक और पल्मोनरी स्टेनोसिस ये पूरी तरह से ओपन नहीं हो पाए, माइट्रल ट्राइगस्पिड रिगर्जिटेशन पूरी तरह से क्लोज नहीं हो पाए, डायस्टोल में ये पूरी तरह से ओपन नहीं होने पाए इनकी स्टेनोसिस, और ये पूरी तरह से क्लोज नहीं हो पा रहे इनका रिगर्जिटेशन। यहाँ पे लबिश डक मिलेगा सिस्टोल में फर्स्ट हार्ट साउंड के जस्ट बाद, और डायस्टोलिक मरमर सेकंड हार्ट साउंड मिलेगा लब डबिश। सिंपल सा। कुछ कंडीशन में आपको कंटिन्यूस मरमर सिस्टोल में भी डायस्टोल मिल सकता है, लबिश दोनों सिस्टोलिक प्लस डायस्टोलिक जिसे हम कहते हैं कंटिन्यूस मरमर, वो भी हम आपको बताएंगे आगे।
वो क्या कंडीशन है, ये कंडीशन आप लोगों की समझ में आ गई होगी कि किस कंडीशन में डायस्टोलिक मर्मर, किस कंडीशन में सिस्टोलिक मर्मर। बहुत सिंपल सा फार्मूला, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब ये देखिए रिकॉर्ड किया, ये S1, ये S2 और फिर ये S1। S1 और S2 के बीच का जो पीरियड है वो सिस्टोल पीरियड, S2 और S1 के बीच का पीरियड डायस्टोल पीरियड। ECG देखें तो S1 के वक्त में R वेव पीक, और S2 देखें तो जस्ट T वेव के जस्ट बाद, T वेव, यहाँ पे T वेव इन्वर्टेड है, शो किया इन्होंने, इसके जस्ट बाद S2। तो सिस्टोल पीरियड, डायस्टोल पीरियड। अगर मरमर यानी एबनॉर्मल साउंड इस पीरियड में सुनाई पड़े, लबिश डब, लबिश डब, तो ये सिस्टोलिक मरमर हो गया। और डायस्टोल पीरियड में सुनाई पड़ रहा है लब डबिश, लब डबिश, ये डायस्टोल पीरियड में, तो ये डायस्टोलिक मरमर हो गया। और अगर कंटिन्यूस है, यहाँ भी सुनाई पड़ रहा है, यहाँ भी सुनाई पड़ रहा है लबिश डबिश, लबिश डबिश, तो ये कंटिन्यूस मरमर हो गया। बहुत सिंपल सा आपके कि फर्स्ट हार्ट साउंड के बाद में मरमर है तो सिस्टोलिक, सेकेंड हार्ट साउंड के बाद में मरमर है तो डायस्टोलिक। ये देखिए, ये नॉर्मल है, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड, ये एट्रियल सिस्टोलिक तो एट्रियल साउंड भी कहते हैं इसको। ये सिर्फ रिकॉर्ड होती है, फोनो का ये रिकॉर्ड है, फोनोकार्डियोग्राम पे ये सुनाई नहीं पड़ती। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, S1, S2, S3, S4, ये नॉर्मल है। सिस्टोलिक मरमर फर्स्ट हार्ट साउंड के बाद ये देखिए सुनाई पड़ रहा है, तो किस कंडीशन, या तो आउटिक स्टेनोसिस या पल्मोनरी स्टेनोसिस, यहाँ नहीं लिखा है लेकिन आउटिक स्टेनोसिस या पल्मोनरी स्टेनोसिस, सिस्टोलिक मरमर। या अगर हम माइट्रो ट्रांसमिट लें तो रिगर्जिटेशन, माइट्रो रिगर्जिटेशन या ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन में आपको सिस्टोलिक मरमर। दो कंडीशन, आउटिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, माइट्रो रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, आपको सिस्टोलिक मरमर मिल रहा है। लेकिन इसमें सिस्टोलिक मरमर की क्वालिटी अलग है, इस कंडीशन में सिस्टोलिक मरमर की क्वालिटी अलग है। और उसका उल्टा आइए डायस्टोल पीरियड। डायस्टोल पीरियड में यानी आउटिक रिगर्जिटेशन या पल्मोनरी, हाँ ये डायस्टोलिक हो गया, माइट्रल स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस या आउटिक रिगर्जिटेशन या पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, इसमें अगर आपको साउंड मिल रही है एबनॉर्मल ये, तो वो डायस्टोलिक मरमर हो गया सेकेंड हार्ट साउंड के बाद। और कंटिन्यूस सिस्टोल मिल रही है, डायस्टोल मिल रही है, तो वो कंटिन्यूस मरमर हो गया। इसकी कंडीशन होती है पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। तो सिस्टोलिक मरमर का आउटिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस या माइट्रल रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। डायस्टोलिक मरमर में आउटिक रिगर्जिटेशन या पल्मोनरी रिगर्जिटेशन या माइट्रल स्टेनोसिस या ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, और कंटिन्यूस में पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। तो यहां तक मैं कहना चाहता हूं कि जो फिजियोलॉजी के स्टूडेंट हमारे फर्स्ट ईयर में, बस उतना काफी है, फर्स्ट वालों की इतना काफी है, इससे आगे की जरूरत नहीं है। लेकिन जो थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में है, जो मेडिसिन पढ़ रहे हैं, उनके लिए कुछ और भी है मरमर। तो उनके लिए मैं अब आगे का जो कंडीशन है वो मेडिसिन वालों के लिए। तो ये फिजियोलॉजी के स्टूडेंट तक के लिए बहुत है, काफी है। अब इसमें कुछ और ही बताना है, बट वो हम मेडिसिन के स्टूडेंट्स के लिए ही सजेस्ट करेंगे कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मरमर्स के भी टाइप है। ये मेडिसिन वाला लबिश डब, और डायस्टोलिक में भी लब डबिश, कंटिन्यूस लब डबिश। सिस्टोलिक में भी प्री सिस्टोलिक हो सकता है, मिड सिस्टोलिक या इजेक्शन सिस्टोलिक हो सकता है, पैन सिस्टोलिक हो सकता है, लेट सिस्टोलिक यानी सिस्टोल के बिल्कुल स्टार्टिंग में, सिस्टोल के बीच में, पूरे सिस्टोल में, या सिस्टोल के लास्ट में। डायस्टोल में भी अर्ली डायस्टोलिक, डायस्टोल के बिल्कुल अर्ली पीरियड में, या डायस्टोल के मिड पीरियड में। और सिर्फ
माइट्रल ट्राइकस्पिड रिगर्टेशन या माइट्रल ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस या ऑर्टिक और पल्मोनरी ही नहीं, कुछ और भी कंडीशंस हैं जिसमें के मर्मर मिलता है। तो वो हम सब अब आपको बताएंगे वन बाय वन। ये देखिए, सिस्टोलिक मर्मर्स, आवर्टिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस तो मिल ही रहा है, माइट्रल रिगर्टेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्टेशन में भी मिल रहा है, लेकिन साथ साथ एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट और वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में भी मिलता है। यानी एट्रियम इंट्रा एट्रियल सेप्टम जो है उसके बीच में अगर कंजेनाइटली यूजली होता है, छेद है जहां पर ये दोनों ब्लड राइट एट्रियम लेफ्ट एट्रियम वाले मिल सकते हैं, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट कहते हैं। और जो इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में यहाँ पर छेद है वो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट है। तो सिस्टोल के वक्त में कुछ ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल का राइट वेंट्रिकल में जा सकता है, ब्लड की मिक्सिंग हो सकती है, तो इसमें भी मिल सकता है। और तीसरी चीज है फेलोर्स टेट्रोलॉजी, ये भी कंजेनाइटल डिसीज है, हार्ट डिसीज बच्चों में हो जाती है। टेट्रोलॉजी क्योंकि इसके अंदर 4 डिफेक्ट होते हैं, यहाँ पे बहुत डिटेल में नहीं डिस्कस करेंगे, लेकिन 4 डिफेक्ट होते हैं। एक डिफेक्ट तो पल्मोनरी स्टेनोसिस ही है, लाइक दैट पल्मोनरी स्टेनोसिस है, इसकी वजह से यहाँ पे भी सिस्टोलिक मर्मर मिल रहा है। दूसरा डिफेक्ट वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट भी है, ये भी इसके अंदर मिलता है। 2 डिफेक्ट हो गए। तीसरा राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी भी होता है। और चौथा ये जो आउटर निकल रहा है लेफ्ट वेंट्रिकल से, ये यहाँ पर ओवरराइडिंग हो गया, आधा आउटा लेफ्ट वेंट्रिकल्स में है, आधा आउटा राइट वेंट्रिकल से, यानी ऑक्सीडेटिव ब्लड भी जा रहा है और डीऑक्सीडेटिव ब्लड भी जा रहा है। तो बच्चा को फौरन साइनोसिस हो जाती है, थोड़ा सा वो हंसा चला फिरा साइनोसिस हो गई, वो डीऑक्सीडेटिव ब्लड भी जा रहा है, तो ब्लू बेबी कहते हैं उनको। तो 4 चीजें उसके अंदर है, पल्मोनरी स्टेनोसिस, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी और ओवरराइडिंग ऑफ आउटा। तो अब देखिए मिड सिस्टोलिक, सिस्टोल के बीच में, अर्ली पार्ट में नहीं है, लेटर पार्ट में नहीं है, ये बहुत अच्छे जो स्टेथोस्कोप आते हैं लिटवेन के, उसमें ये सब चीजें मिल जाती हैं। और जो एमडी फिजिशियन है या कार्डियोलिस्ट है वही इसको सही तरह से पहचान पाते हैं। स्टूडेंट लेवल पर इसको पहचानना बहुत मुश्किल है, बट नॉलेज होनी चाहिए। इसलिए नॉलेज के लिए हम बता रहे हैं कि मिड वाले पोर्शन में, सिस्टोल के मिड वाले पोर्शन में मर्मर है, तो उसे मिड सिस्टोलिक कह रहे हैं, ये इंजेक्शन सिस्टोलिक कर रहे हैं। आवर्टिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, साथ में एसडी एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट और फेलोस टेट्रोलॉजी भी है। और साथ ही साथ देखिए ये स्टार्ट हुआ और बढ़ा, इसका वॉल्यूम एबनॉर्मल साउंड और फिर घट गई, तो क्रिसेंडो और डिक्रेसेंडो मर्मर भी कहते हैं, मिड सिस्टोलिक मर्मर या इंजेक्शन सिस्टोलिक। दूसरा मर्मर होता था पैन सिस्टोलिक, जो दूसरी कंडीशन है, आउटिक बजाय माइट्रो ट्राइकस्पिड वाल्व, माइट्रो रिगर्टेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्टेशन एंड वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। इसमें सिस्टोलिक तो है लेकिन पैन सिस्टोलिक है, यानी कंप्लीट सिस्टोल में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको सुनाई पड़ रहा है। ये फर्स्ट हार्ट साउंड है, ये सेकंड हार्ट साउंड है। सेकंड को 2 में किया गया, कुछ नॉर्मली भी आउटा पहले क्लोज होता है आउटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व बाद में क्लोज होती है, तो S2 की जगह हम A2 P2 भी कह सकते हैं। और फिर ये S1 हो गया, ये सिस्टोल पीरियड है, डायस्टोल पीरियड है। तो मिड सिस्टोलिक, पैन सिस्टोलिक। ओके, अब सिस्टोल में और भी कंडीशन आ सकती है। प्री सिस्टोलिक, सिस्टोल से जस्ट पहले, यहाँ सिस्टोल शुरू होने वाला था लब, उससे जस्ट पहले प्री सिस्टोलिक होता है। प्री सिस्टोलिक जस्ट। लेट सिस्टोलिक, सिस्टोल के एंड में, यहां पे आपको सुनाई पड़ रही है, फर्स्ट पार्ट में नहीं, मिड पार्ट में नहीं, एंड में आपको थोड़ा सा एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ जाएगी। तो लेट सिस्टोलिक है। किस कंडीशन? माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स, ये माइट्रल वाल्व क्लोज होने के साथ साथ पीछे की तरफ चले गए, एट्रिया लेफ्ट एट्रिया में चले गए, प्रोलेप्स हो गए, माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स। या हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी, मसल्स जो है हार्ट की हाइपरट्रॉफीज हो गई, वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, मसल के वीकनेस की वजह से। तो ये लेट सिस्टोलिक मर्मर, डायग्राम से आप समझ सकते हैं, बाकी आपको याद रखना करना पड़ेगा। तो ये फिजियोलॉजी वालों से हम नहीं पूछते, मेडिसिन वालों के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो 4 तरह के इसमें हमने आपको बता दी सिस्टोलिक में, मिड सिस्टोलिक, पैन सिस्टोलिक, अर्ली सिस्टोलिक एज वेल एज लेट सिस्टोलिक, और 4 कंडीशन। नाउ कम टू द डायस्टोलिक।
डायस्टोलिक भी अर्ली डायस्टोलिक शुरू में और मिड डायस्टोलिक, यानी ये देखिए डायस्टोलिक के बीच में। तो जो कंडीशंस है माइट्रल स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, इसमें तो मिल ही रहे हैं। आवर्टिक रिगर्टेशन में ही मिल रहा है। आवर्टिक रिगर्टेशन में ये भी मिल सकता है, पल्मोनरी रिगर्टेशन में ये मिल सकता है। अब इसमें कुछ अलग से नाम भी दिए हैं कि अगर अर्ली डायस्टोलिक मिल रहा है और पल्मोनरी रिगर्टेशन वाली प्रॉब्लम है तो उस मर्मर को कहते हैं ग्राहम स्टील मर्मर। ग्राहम स्टील मर्मर पल्मोनरी रिगर्टेशन में मिलता है और अर्ली डायस्टोलिक ये वाली कंडीशन। और आवर्टिक रिगर्टेशन यहाँ तो मिल ही रहा है। आवर्टिक रिगर्टेशन में अगर मिड डायस्टोलिक मिले ये वाले तो उसे कहते हैं ऑस्टिन फ्रिंट मर्मर। ऑस्टिन फ्रिंट मर्मर, तो ये दो मर्मर आप ये अलग से नाम आ गए। तो ये कंडीशन है, आपने ये तो बता ही दिया था। आवर्टिक रिगर्टेशन, पल्मोनरी रिगर्टेशन, माइट्रल स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, इसमें डायस्टोलिक है, लेकिन डायस्टोलिक भी इसमें अलग है। अर्ली डायस्टोलिक इसमें है, मिड डायस्टोलिक। ग्राहम स्टील मर्मर है पल्मोनरी रिगर्टेशन का, ये ऑस्टिन फ्रिंट मर्मर है आवर्टिक रिगर्टेशन का, मिड डायस्टोलिक में, ये अर्ली डायस्टोलिक है। तो ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक हो गया। एक और डायस्टोलिक, अब एक कंडीशन और हो सकती है कि मिड डायस्टोलिक है और प्री सिस्टोलिक है। मिड डायस्टोलिक बिल्कुल डायस्टोलिक के बीच में और सिस्टोल से पहले, ये कंडीशन हो सकती है। मिड डायस्टोलिक एंड प्री सिस्टोलिक एक्सेंचुएशन माइट्रल स्टेनोसिस, इसमें ये वाली कंडीशन हो सकती है। अब आइए लास्ट वाला पार्ट, बोथ सिस्टोलिक डायस्टोलिक एक साथ मिल रहे हैं, वो पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस या आर्टरियो वीनस फिस्टुला, यानी सिस्टमिक आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी दोनों के बीच में कम्युनिकेशन मौजूद रहे। नॉर्मली इंट्रायूट्राइन लाइफ में डक्टस आर्टरियोसिस होता है, यहाँ पर कनेक्शन होता है सिस्टमिक आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी। एट द टाइम ऑफ बर्थ ये क्लोज हो जाता है और ऑक्सीडेटिव ब्लड अलग जा रहा है, डीऑक्सीडेटिव ब्लड अलग जा रहा है। लेकिन कुछ कंडीशन में, कुछ बच्चों में ये पेटेंट रह सकता है। तो अब ऑक्सीडेटिव ब्लड और डीऑक्सीडेटिव ब्लड की मिक्सिंग हो जाती है। ये ब्लड गया, आया तो गया, आगे साथ साथ इसमें भी आ गया, तो वो पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस से दोनों ब्लड मिक्स हो गए। इसी तरह से ये आर्टरीज जा रही है और यहाँ पर वेंस जा रही है। आर्टरीज वेंस के ब्लड आपस में मिल जाए, दोनों में कम्युनिकेशन हो, फिस्टुला हो, तो ऑक्सीडेटिव और डीऑक्सीडेटिव मिल जाए। तो उस वक्त हमको सिस्टोल में मिलेगा, डायस्टोल में मिलेगा, कंटिन्यूस मिलेगा पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस में, आर्टरी वेनस फिस्टुला में। किस तरह से आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर ये पेटेंट है, वेंट्रिकल सिस्टोल हुआ, ब्लड ऐसे गया, ये वाल्व क्लोज हो गया, सिस्टोल के वक्त में ये वाल्व क्लोज हो गया, फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई मिली, लेकिन ब्लड यूं जाने के बाद में ऐसे जा रहा है, ब्लड कुछ इधर भी आ गया और इसकी वजह से एक एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ी। तो इसकी वजह से लब सुनाई पड़ रही, इसकी वजह से एक एबनॉर्मल लबिश सुनाई पड़ रहा है। फिर डायस्टोल होता है, डायस्टोल में ब्लड वापस जाने की कोशिश करता है, ये बात बंद हो जाते हैं, सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई पड़ती है, डब। लेकिन जब वापस आने की कोशिश करता है तो ये ब्लड यहाँ से भी वापस जाता है। सिस्टोल में आर्टरी से पल्मोनरी आर्टरी में, डायस्टोल में पल्मोनरी आर्टरी से सिस्टमिक आर्टरी में। तो इसकी वजह से फिर एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ गई। तो डब के साथ में डबिश, यहाँ पे लब के साथ में लबिश डबिश, ऐसे करके ये आपको पूरे सिस्टोल डायस्टोल में सुनाई पड़ेगी पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। तो सिंपल सा है। उसके अलावा भी सिस्टोलिक डायस्टोलिक हो सकते हैं कि माइट्रल रिगर्जिटेशन भी है, माइट्रल स्टेनोसिस भी है, दोनों चीज हो सकती है। तो रिगर्जिटेशन की वजह से आपको सिस्टोलिक मर्मर सुनाई पड़ रहा है और स्टेनोसिस की वजह से आपको ये सुनाई पड़ रहा है डायस्टोलिक। माइट्रल रिगर्जिटेशन भी, माइट्रल स्टेनोसिस भी। कैसे? ये वाल्व है, स्टेनोसिस में पूरी तरह से ओपन नहीं हो पा रहे, पूरी तरह से ओपन नहीं हो पा रहे, तंग हो गए, और जब क्लोज होते तो पूरी तरह से क्लोज भी नहीं हो पा रहे। तो स्टेनोसिस भी है और रिगर्जिटेशन भी हो रहा है। पूरी तरह से ओपन नहीं हो पा रहा है स्टेनोसिस की वजह से, पूरी तरह से क्लोज नहीं हो पा रहे हैं तो रिगर्जिटेशन भी हो रहा है। तो आपको सिस्टोल में भी मर्मर सुनाई पड़ गया
और डायस्टोल में भी मरमर सुनाई पड़ गया। ये माइटर इलेक्ट्रेशन और माइटर स्क्लोसिस, सिस्टोलिक भी डायस्टोलिक। दूसरा एक और कंडीशन होती है अर्ली सिस्टोलिक, सिस्टोल के अर्ली पार्ट में, एंड अर्ली एंड मिड डायस्टोलिक। यहाँ पर अर्ली डायस्टोलिक, मिड डायस्टोलिक, इसका डायग्राम मेरे पास नहीं है तो मैंने यहाँ पे नहीं शो किया है, बट ऐसी भी कंडीशन होती है अर्ली सिस्टोलिक भी है, अर्ली डायस्टोलिक और मिड डायस्टोलिक दोनों है। तो वो आउटिक रिगर्जिटेशन और माइटर स्क्लोसिस की वजह से होता है, सच एस रिमेटिक कार्डाइटिस, उसको कैरिकोम्स मरमर कहते हैं। तो आपके पास एक ऑस्टिन फ्रिंट मरमर आउटिक रिगर्जिटेशन में, एक ग्राम स्टील मरमर और एक कैरिकोम्स मरमर का नाम दिया गया। तो ये कैरिकोम्स मरमर अर्ली सिस्टोलिक, अर्ली डायस्टोलिक, मिड डायस्टोलिक, कैरिकोम्स मरमर, तो ये तीन तरह के अलग नाम भी आ गए। Characteristics of murmurs, systolic, diastolic, continuous. Characteristic क्या? Majority of murmurs are systolic, usually early in the systole and disturb the end of S1. ठीक है, हम डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। डायस्टोलिक थोड़ा सा रेयर है, लो फ्रीक्वेंसी है, लो इंटेंसिटी है, बेस्ट आइडेंटिफाइड विद द बेल ऑफ स्टेथोस्कोप, ये इंपॉर्टेंट है। ये डायफ्राम स्टेथोस्कोप का हमने यहाँ पे रखा, बेल पीछे है, तो डायफ्राम रखते हैं, सिस्टोलिक मरमर सुनाई पड़ते हैं। लेकिन डायस्टोलिक मरमर डायफ्राम की अगर हम उसको उल्टा कर दें, बेल से सुने, तो ज़्यादा बेहतर सुनाई पड़ता है। और ये बार बार पूछते भी हैं कि डायस्टोलिक मरमर आपको कैसे ज़्यादा सुनाई पड़ेगी, बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से ज़्यादा अच्छी सुनाई पड़ती है। कंटिन्यूस मरमर्स कॉमन है बट लेस देन द सिस्टोलिक, टिपिकली एसोसिएटेड विद पेटेंट डक्टस आर्टरियोसस एंड आर्टरीवेनस फिस्टुला। तो कॉमन है सिस्टोलिक, उससे कम कंटिन्यूस, उससे कम डायस्टोलिक। अब ये पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस के बारे में जो हमने आपको बताया वो यहाँ पर है, मशीनरी मरमर ऑफ पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। तो पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस में ब्लड फ्लोज फ्रॉम द सिस्टमिक ऑर्टर टू पल्मोनरी ऑर्टा ड्यूरिंग सिस्टोल, हम आपको बता भी चुके थे। सिस्टमिक ऑर्टर से पल्मोनरी ऑर्टा में आ गया, ऑक्सीडेटेड ब्लड डीऑक्सीडेटेड ब्लड में मिल गया ड्यूरिंग सिस्टोल प्रोड्यूसिंग मरमर। During diastole, blood flows back from the pulmonary aorta to the systemic aorta, again producing a murmur. Diastole में भी तो continuous murmur सुनाई पड़ा, labish, dabish, labish, dabish, continuous murmur सुनाई पड़ा। The murmurs during systole is much more tense than in the diastole because the pressure in aorta is higher during systole than during diastole. ये देखिए, ये systemic aorta है, ये pulmonary aorta है, और कम्युनिकेशन हो गया, ये पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। इसकी वजह से सिस्टोल में ब्लड ऐसे जा रहा है और ऐसे आ गया, ये ब्लड ऐसे तो जा ही रहा था, ऐसे भी आ गया। और डायस्टोल में ब्लड वापस आने की कोशिश करता है, ये बंद हो जाते हैं, इधर का ब्लड वापस आने की कोशिश करता है, बंद हो जाते हैं, लेकिन कुछ ब्लड इधर से वापस आता है, ये ब्लड भी वापस आता है। तो उसकी वजह से आपका कंटिन्यूस मरमर मिलता है। ये पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस का हमने डायग्राम आपको दिखाया है। तो यहाँ पर मैं 5 मिनट के 2 मिनट के लिए मैं रिवाइज कर देता हूँ, बहुत क्विक रिवीजन कार्डिक मरमर का, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। ट्रिपल जहाँ पे तीनों साउंड सुनाई पड़ रही है, लब डब डब लब डब डब। स्प्लिटिंग है सेकेंड हार्ट साउंड की, लब डड़प, जहाँ पे आवर्टिक पल्मोनरी वाले एक साथ क्लोज नहीं हो रहे, और एबनॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई पड़ रही है, लबिश डब या लब डबिश, तो वो कार्डिक मरमर है। और ये या तो माइटर स्क्लोसिस, ट्राइकस्पिड स्क्लोसिस हो जाए, या दोनों में रिगर्जिटेशन होता है, पूरी तरह से खुल ना पाए, पूरी तरह से बंद होने पाए। आवर्टिक स्क्लोसिस, पल्मोनरी स्क्लोसिस, दोनों वाल्व खुल ना पाए, दोनों वाल्व बंद ना होने पाए। तो ये वाल्व अगर पूरी तरह से वेंट्रिकुलर सिस्टोल में ये वाल्व पूरी तरह से खुलने ना पाए, यानी आउटिक स्क्लोसिस, पल्मोनरी स्क्लोसिस, और ये वाल्व दोनों से बंद ना होने पाए, यानी कि और माइटर रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, तो सिस्टोल में प्रॉब्लम होगी, सिस्टोलिक मरमर होगा बिटवीन S1 और S2, लबिश डब। डायस्टोल में ब्लड यूं आ रहा है, तो ये वाल्व पूरी तरह से ओपन ना होने पाए माइटर ट्राइकस्पिड स्क्लोसिस की वजह से,
और ये वाल्व पूरी तरह से क्लोज ना होने पाए जब सेकंड हार्ट ट्रांसप्लांट पड़ती है तो रिगर्जिटेशन हो जाए, आउटिक रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, तो वो डायस्टोलिक मर्मर हो जाए। ये S1 के बाद S2 के बीच में सिस्टोल और ये मर्मर सिस्टोलिक मर्मर। S2 और S1 के बीच में डायस्टोल पीरियड है, ये डायस्टोलिक मर्मर, और दोनों में चल रहा है तो कंटिन्यूस मर्मर है। ये सिस्टोलिक मर्मर, आउटिक स्टोसिस, पल्मोनरी स्टोसिस। ये सिस्टोलिक मर्मर, माइट्रल रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। ये डायस्टोलिक मर्मर, आउटिक रिगर्जिटेशन या पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। ये डायस्टोलिक मर्मर, माइट्रल स्टोसिस या ट्राइकस्पिड स्टोसिस। और ये दोनों में सिस्टोलिक, डायस्टोलिक, पेटेंट एक्ट्रस आर्टरियोसिस। फिर उसके टाइप्स हैं सिस्टोलिक के, प्री सिस्टोलिक, मिड सिस्टोलिक, पेन सिस्टोलिक, लेट सिस्टोलिक। डायस्टोलिक टाइप है अर्ली, मिड और फिर कंटिन्यूस। तो मिड सिस्टोलिक सिस्टोल के बीच में, पेन सिस्टोलिक पूरे सिस्टोल में, यहाँ पे आउटिक स्टोसिस, पल्मोनरी स्टोसिस में से, यहाँ माइट्रल रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन में से, ये एसडी की वजह से, ये बीएसडी की वजह से, और ये फेरोस पैथोलॉजी की वजह से भी, ये क्रेसेंडो डिक्रेसेंडो। तो मिड सिस्टोलिक भी कहते हैं, इजेक्शन सिस्टोलिक भी कहते हैं। प्री सिस्टोलिक सिस्टोल से जस्ट पहले, इसका एग्जाम्पल यहाँ पर नहीं है। लेट सिस्टोलिक मर्मर, क्योंकि एग्जाम्पल मुझे मिल नहीं पाया, जब मिलेगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। लेट सिस्टोलिक लेट माइट्रल वाल्व प्रोडक्ट्स हो जाए या हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी, लेट सिस्टोलिक। तो इन डायग्राम को ऐसे समझने में आसानी हो जाएगी कि मर्मर का मतलब क्या होगा। डायस्टोल में अर्ली डायस्टोलिक एंड मिड डायस्टोलिक। अर्ली डायस्टोलिक आउटिक रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। पल्मोनरी रिगर्जिटेशन में उसको ग्राहम स्टील मर्मर भी कहेंगे। मिड डायस्टोलिक में माइट्रल स्टोसिस, ट्राइकस्पिड स्टोसिस वैसे होता है, लेकिन कभी कभी आउटिक रिगर्जिटेशन में मिल सकता है, वो ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर। मिड डायस्टोलिक भी मिल सकता है विद प्रीसिस्टोलिक एक्सेंचुएशन माइट्रल स्टोसिस में। ये तो मिलता ही माइट्रल स्टोसिस में, यहाँ पर माइट्रल स्टोसिस में ये मिड सिस्टोलिक, लेकिन माइट्रल स्टोसिस में कभी कभी मिड डायस्टोलिक साथ साथ प्रीसिस्टोलिक एक्सेंचुएशन भी मिल जाता है। और कंटिन्यूस मर्मर, पेटेंट एक्ट्रस आर्टरियोसिस में सिस्टोलिक प्लस डायस्टोलिक या आर्टरियोवेनस फिस्टुला, इनमें कम्युनिकेशन हो जाए आउटर में और पल्मोनरी आउटर में, या आर्टरी और वेंस में कम्युनिकेशन हो जाए। उसके अलावा कुछ और भी कंडीशन है जिसमें सिस्टोलिक डायस्टोलिक दोनों है। माइट्रल रिगर्जिटेशन की वजह से सिस्टोलिक, माइट्रल स्टोसिस की वजह से डायस्टोलिक, दोनों कंडीशन है वाल्व के अंदर, ना पूरी तरह से खुल पा रहे हैं ना पूरी तरह से बंद हो पा रहे हैं। माइट्रल रिगर्जिटेशन, माइट्रल स्टोसिस, तो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों, मगर सिस्टोलिक में पेन सिस्टोलिक, डायस्टोलिक में मिड डायस्टोलिक। एक और कंडीशन है अर्ली सिस्टोलिक, यानी यहाँ पे डायग्राम नहीं है तो अर्ली सिस्टोलिक यहाँ पर मिलेगा और अर्ली डायस्टोलिक मिलेगा और मिड डायस्टोलिक मिलेगा। वो मर्मर आउटिक रिगर्जिटेशन, माइट्रल स्टोसिस मिलता है, वो कैरिकुम्स मर्मर कहते हैं रिमेटिक कार्डाइटिस में। तो ये तीनों मर्मर की क्वालिटीज हैं। और ये पेटेंट एक्ट्रस आर्टरियोसिस में हमने बताया था कि सिस्टोल के वक्त ब्लड कुछ यहाँ से इधर पहुंच जाएगा तो एक एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ी, डायस्टोल में ब्लड वापस आता है जिसकी वजह से एक एबनॉर्मल साउंड सुनाई पड़ती है, जिसकी वजह से सिस्टोल डायस्टोल दोनों में सुनाई पड़ रहा है, तो लबिश डबिश सुनाई पड़ रहा है। ये पेटेंट एक्ट्रस आर्टरियोसिस है। तो यहाँ पर ये मर्मर्स पूरे हो गए, सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी है। और आप लोग सुनिए, बार बार सुनिए, बार बार देखिए, वीडियो रट जाएगा, समझ में आएगा फिजियोलॉजिकली कितना ज़रूरी है और मेडिसिन वाले कितना ज़रूरी है, अभी हमने आपको क्लियर कर दिया है। और उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। आप लोग ज़रूर कमेंट लिखिए, अगर कुछ और सजेशन है आपके तो मुझे ज़रूर दीजिए, जिससे मैं आपके आगे की वीडियोस में उन सजेशन को मद्देनजर रखूँ। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट, बाय बाय।